मेरी कविता का नाम है मेरे ख्वाब नजादा चोटे हैं नजादा बड़े हैं मेरे ख्वाब मेरे अंदर ही पड़े हैं ताता लग चुका है इनका मेरे अंदर बाहर निकलने के लिए ये मेरे पीछे पड़े हैं मेरे ख्वाब मेरे अंदर ही पड़े है अलग दिखता हूँ मैं क्योंकि मेरी सोच मेरी जुबान पर इनके कुछ बूंद पड़े हैं मेरे ख्वाब मेरे अंदर ही पड़े है ये ना डरते हैं ये ना गिरते हैं ये ना डरते हैं और ना गिरते हैं मेरे दिमाग की च्छाओं में ये आस लिए खड़े हैं मेरे ख्वाब मेरे अंदर ही पड़े हैं कैसे इन्हें निकालूं या कैसे इन्हें दफनाऊं कैसे इन्हें निकालूं या कैसे इन्हें दफनाऊं लगता है इनसे मैं हार जाऊं लगता है इनसे मैं हार जाऊं इस कदर ये अड़े हैं मेरे ख्वाब मेरे अंदर ये पड़े हैं और मैं दूसरा सुनाओंगा कि सब आये मुझे तोडने जिन्दगी में कोई तो आये मुझे जोडने जिन्दगी में कितना अच्छा हूँ देखो बुला रहा हूँ अब भी इस बार जो आये वो छोड़कर जाये ना जिन्दगी में किसे अपने गिले बताऊं किसे अपनी कमजोरी किसे अपने गिले बताऊं किसे अपनी कमजोरी जो जान चुके थे वो जा चुके खाली करके मेरे विश्वास की ती जोरी एक ख्याल है सुकून पे सुनेगा कि किसी ने अभी तक इसे न पाया है और ना ही कोई इसे पाएगा किसी ने अभी तक इसे न पाया है और ना ही कोई इसे पाएगा जीते जी सुकून मिलने से रहा मरने पर ये जरूर मिल जाएगा जीते जी सुकून मिलने से रहा मरने पर ये जरूर मिल जाएगा ये बात कमी लोग जानते हैं जो जानते हैं वो किसी को न बताएगा कि जीते जी सुकून मिलने से रहा मरने पर ये जरूर मिल जाएगा और एक ख्याल और सुनिएगा कि पल भर की खुशी मिली पल भर की खुशी मिली हजारों दर्द के बाद कोई तोड़ने दुबारा आया है अकेला छोड़ जाने के बाद पल भर की खुशी मिली हजारों दर्द के बाद कोई तोड़ने दुबारा आया है अकेला छोड़ जाने के बाद गले लगाऊं और माफ कर दू जो हुआ उसे भूल जाने के बाद गले लगाऊं या माफ कर दू जो हुआ उसे भूल जाने के बाद या तोड़ दू उसके भरम उसे उसकी गलती बताने के लिए